हे गाइस, मेरा भाई नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी C61 एंड C63 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है गाइस, अगर आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं हो रही है, जैसे कि गाइस आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड को सेट करना चाहते तो आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं होता, तो आप कैसे है प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करेगा, आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे जाइएगा। तो यहाँ पे गाइस आपको नीचे की ओर नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको देखिए नीचे में एलर टोन्स में कुछ आपको टोन्स प्रोवाइड की जाती है रियलमी की तरफ से। तो यहाँ से आप कोई भी एक टोन को सेलेक्ट कर दीजिएगा तो गाइस आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन टोन सेट हो जाएगा। तो गाइस आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।